एक गांव में पिंकू नाम का नन्हा कुत्ता रहता था। वो बहुत डरपोक था और किसी की मदद नहीं करता था। एक दिन तेज बारिश में एक बिल्ली पेड़ पर फंस गई। सब जानवर डर गए, लेकिन पिंकू ने हिम्मत जुटाई। वो कीचड़ में फिसलता हुआ पेड़ तक पहुंचा और जोर-जोर से भौंकने लगा। गांव वाले आ गए और बिल्ली को बचा लिया। सब ने पिंकू की तारीफ की। उस दिन से पिंकू बहादुर बन गया और सबकी मदद करने लगा। सीख: हिम्मत करना